अगर अभी भी आपने कंटेंट बनाना स्टार्ट नहीं किया तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। आप जो भी काम कर रहे हैं उसकी वीडियोस बनाएं, सोशल मीडिया पे पोस्ट करें। कोई भी काम कर रहे हैं, प्लम्बिंग का काम है, एचवैक का काम है, फायर फाइटिंग का है, एसीओं का है, कपड़े की शॉप है, इवन कोई भी काम करते हैं, वीडियोस बनाएं, सोशल मीडिया पे डालें। वीडियोस लोग देखेंगे, आपका काम बढ़ेगा, दूसरे इससे पैसे भी आना शुरू हो जाएंगे, फिर अपने बिजनेस में लगाएं और ये सर्कल ऐसे ही चलाते रहें। वीडियोस लाजमी बनाया करें, इससे आपकी प्रमोशन भी हो जाती है और पैसे भी मिलना शुरू हो जाते हैं। और नेगेटिव लोगों की फ़िक्र ना करें। अगर आप कुछ करेंगे तो नेगेटिव कमेंट आएंगे, डोंट वरी। अगर नहीं भी कुछ करते तो नेगेटिव लोगों ने बातें करनी है, इसलिए उन लोगों की परवाह ना करें और अपना काम जारी रखें।